ढोंग से भी ज्यादा ढोंगी, मतलब से भी ज्यादा मतलबी। ओवर एक्टिंग की वो दुकान, लेके घूमे किराए के इमोशंस और भाड़े का परिवार। वो नम्रता जिसमें सिर्फ और सिर्फ उद्दंडता। वो सीमा जिसके पाप की नहीं कोई सीमा। वो पाताली जो बजा ले एक हाथ से ताली। मक्खी और नागिन उसके पालतू कर्मचारी। काल भी जिसे नहीं सुला पाया, ना दंश ना जहर, जो टूट पड़े तो कहलाए कहर। जिसे सुलाने स्वयं आई काली, वो राजवंशी राजकुमारी जिसका पति एक माली। जंगली जानवरों की पलटन उसने पाली, नागमणि पर जिसने कुदृष्टि है डाली। वो है महाखलनायिका, महागजगामिनी, सिर्फ एक यामिनी। अब वो नागिनों की नागिन, वो रानियों की रानी, शेषनाग वंश में जन्मी, वो कुसर्पों की महारानी। 119 साल पुरानी वो काली नागिन, कभी शेषा, कभी रुचिका, कभी साशा तो कभी तक्षका। कभी काली, कभी लाल, कभी रंगीली, वो जहर से भी ज्यादा है जहरीली। प्यार में किस्मत खराब जिसकी, 3 बार शादी टूटी है उसकी। वो दुमुही नहीं, पंचमुखी नागिन, वो खुंखारिणी, मौत की मारणी। रूप नहीं रंग तो कभी बदले अपना वंश। वो ऐसी अदा है जिस पे सब फिदा है, जिसमें ना ही रहम और ना ही है करम। वो पहले भी थी, अब भी है, वो काली नागिन शेषा है। मक्खी थी एक मक्खी, सैर करा दे जो नरक की। नागमणि की वो जुनूनी, सूर्यवंशजों की सबसे खतरनाक दुश्मन अब तक की। दुश्मनों की टोली जिसके पीछे लेती आड़। नहीं चाटे वो सस्ता शहद, पी जाए मधु का ही पहाड़। नीले पीले सपोलों को कर दिया जिसने हक्का बक्का, उससे पहले टपका उसका प्यारा मक्खा। जो जिंदा को मुर्दा और मुर्दे को भी जिंदा कर जाए। राजा का बजा के बाजा, पति से रोज पैर दबवाए। उल्टे फेरे लेते लेते खुद वो उल्टी हो गई। एक पिद्दी सी सपोली के हाथों क्यों वो पिट गई। नाग राजा करकोटक का विष भी जिसका कुछ ना बिगाड़ पाए। ढोल ताशों के साथ दुश्मन का वो खून बहाए। नागिन के जहर से भी ज्यादा घातक डंक है उसका। चंद्रवंशी मधुमक्खियों की रानी, अवंतिका नाम है उसका। सूर्यवंशी, नागवंशी, महिष्मती, जब जब ये तीनों जहां की त्रिशक्ति मिले, आए भूचाल लाए महाप्रलय। अब आती है वो, कई रूप हैं जिसके कई किरदार। कभी किसी की बीवी, कभी किसी की माँ, जो है नागिनों की भी सासू माँ। वो डाकिनी है एक पापिनी, कुलक्षणी कुलघातिनी। एक रक्षंदा जो सिर्फ नाम से रक्षक। कुसर्पों में जा मिली बन बैठी वो भक्षक। मतलब के लिए अपने अंश को जो मिटा दे। अपना ईमान ही नहीं वो खुद नागमणि को भी बेच डाले। उसके इलाके में नागरानी भी कहलाए नौकरानी। वो निढोग वंशी महारानी, सुमित्रा नागरानी। बल से नहीं जो छल से मारे। वो कालकूट वंश में जन्मी कुसर्पिनी। वो दो मुहिया दंशिनी। फायदे की दोस्ती तो चले चांद तक, वरना चले शाम तक। चतुर, चालाक और बहुत कपटशील। वो पहली ऐसी जो पहने हील। कभी कभी कर लेती है नौसिखियों का होमवर्क। दोस्तों को दे अमृत और दुश्मन को भेजे सीधा नर्क। न सामने आती है न समझ में, और लड़कों के शायद सपनों में। वो है खुंखार, एक जहरीली विषफुकार, जो उसे चुनौती देगी टस टस के उसके घुटने तोड़ देगी। उसके दिल पर सबका दिल, मीठे जहर वाली, विश्व की सबसे विषैली, विष से भी ज्यादा विषैली नागिन विशाखा है। एक मन की मोहिनी, चीलों के दिल की चोरनी,
ना समझना इसे कोई पिद्दी सी मोरनी। नाश्ते में मिल जाए अगर इसे एक प्लेट तंदूरी नागिन, तो ढाबे वाले के यहाँ काम करे ये 24 घंटा हर दिन। अभिनेत्री ये अच्छी है, लेकिन किस्मत इसकी कच्ची है। फंस गई एक अधपगले नाग और बुढ़े चील के बीच ऐसे, इसे फंसा गए और खुद भाग लिए जैसे तैसे। नागिन की सबसे बड़ी जानी दुश्मन, जुम्मे की रात मिला इसे आधी नागिन से आखिरी चुम्मा। पहुंच गई सीधा परलोक और बन गई एक हसीन किस्सा। इच्छा इसकी रह गई अधूरी, लेकिन आफत तो थी ये पूरी। नाम इसका मयूरी। कपड़ों की तरह बदले जिसने 4 पति, बड़ी हटी आखिर तक वो लड़ी। किस्मत से नहीं अपने बलबूते पे बनी शेष नागिन, तो बनी शेष नाग रानी वो, जो नाम से सुगंध पर कर्मों से दुर्गंध। भोलेनाथ के घुंघरू से बनी दिव्य पायल को भी कर दे जो मैली। वो नील सी नीली, बिना जहर के भी जहरीली है। बहन नहीं वो डायन सी है, मासी नहीं वो मौत सी। नागिनों के इतिहास की सबसे क्रूर शेष नागिन महक।